चलो भाई, गैस द कंट्री बाय देयर एनाग्राम वर्ड्स। मतलब एक कंट्री का जो वर्ड होगा उससे कोई मैं दूसरा वर्ड बताऊंगा भाई। और तुम्हें बताना है कौन सी कंट्री है। चलो भाई, रेन। रेन। रेन, ध्यान से सोच। यार पता है। कल पिछड़ा, हाँ इंडिया। गलत। अबे क्या पागल हो गया क्या? कोई एक कंट्री का नाम है जिसको मैंने दूसरे वर्ड से चेंज कर दिया है, वो सोचो। इतना आसान है यार। बता। ईरान। क्या बात है, बहुत बढ़िया, सही है, ईरान भाई। चलो भाई ध्यान सुनियो। प्लेन। प्लेन। स्पेन। गलत। प्लेन। इंडियन। गलत। नेपाल। क्या बात है, पहली बार जवाब दिया इसने यार। मुझे पता था, बताएगा। चल बहुत बढ़िया, सही है। चल भाई, पेन्स। पेन्स। स्पेन्स। हाँ, स्पेन्स। स्पेन से नहीं होता, गलत नाम सही से बोल। चल पीछे, चल पीछे जा। स्पेन। बहुत बढ़िया, सही है, स्पेन। पेन्स बोल रहा है, वो स्पेन्स है। पेन्स बोल, मैंने पेन्स बोला है। नहीं खाएगा। चलो ध्यान से सुनियो। लैटी। लैटी, स्पेलिंग बोलना। LAITY। LAITY, लैटी, इटली। बहुत बढ़िया यार, क्या बात है। थैंक यू भाई, ये तो बहुत अच्छी है। कैनफर। क्या? चल चल। कैनफर। कैन। एक बार स्पेलिंग बताओ। कैनफर, CANFER। CAN। स्पेलिंग कैसे पूछ रहा है? पता नहीं। चलो पीछे जाओ। कॉर्डियन। क्या है? कैनफर। कैंफर। कैलिफोर्निया। गलत। और कौन सी कंट्री में आता है? अफगानिस्तान। गलत। थोड़ा दिमाग लगाओ। कनाडा। गलत। फरकैन। फरकैन कौन सी कंट्री आ गई? फ्रांस। बहुत बढ़िया, शाहिद सही है। हो गया भाई, हो गया, हो गया। जाओ पूछो भाई, पूछो भाई, गलत बताओ। एरुस। एरुस या एयर अस भी बोल सकते। पता है मुझे यार, तुम्हें पता है। चल पीछे रहा। रशिया। बहुत बढ़िया फरदीन। नहीं, धक्का दो मुझे। अरे ले। बिल्जर। ब्रीजर। हाँ, ब्राजील। बहुत बढ़िया यार, क्या बात है। आज तो बच्चे भाई जवाब दे रहे हैं। नेकेडा। कनाडा। बहुत बढ़िया, सही है। भैया बता रहे हैं। ये तेरा भैया बता रहा है क्या? टाइपैग। स्पेलिंग बताने के बाद। TYPEG। TYPEG जर्मनी। गलत। तीसरा। एक बार बताओ। टाइपैग। पाकिस्तान। गलत। जापान। गलत। पापा बोलना भैया। टाइपैग। स्पेलिंग। TYPEG। इजिप्ट। बहुत बढ़िया यार, क्या बात है। यानकी। क्या? यानकी। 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 YANKE। यानकी। YEN। वो क्या नाम है यार उसका? सोचो, दिमाग लगाओ, थोड़ा सा दिमाग वाली गेम है। यानकी। 1 2 3 4 5। चल पीछे। इटली। गलत। पीछे। YANKE। ईरान। गलत। टर्की। गलत। फिलिस्तीन। गलत। केन। गलत। किनिया। बहुत बढ़िया समीर, सही है, बिल्कुल सही बताया। कैलकुलेटर चला रहे थे देर से, तब भी नहीं पता। ध्यान से सुनो। कोमैक्सी। मैक्सिको। क्या बात है यार, बिल्कुल सही है थोड़ा सा इंग्लिश भाई हो गया। भाई। ध्यान से सुनियो। पाइन फिलिप्स। पाइन। पाइन फिलिप्स। स्पेन। गलत। जल्दी खा लेता हूँ। फिलीपींस। बहुत बढ़िया फरदीन, हटा इसे। फरदीन धक्का मार। फरदीन धक्का। गाड़ी लेना। अलास्ट्रिया। अलास्ट्रिया। ऑस्ट्रेलिया। बहुत बढ़िया यार, क्या बात है। डैनिया। इंडिया। बहुत बढ़िया, सही है। हट जा ले यार जा। एजपेन। एजपेन। इजिप्ट। गलत। स्पेन। गलत। स्पेन क्या होता है? स्पेलिंग बताना। AJPAN। जापान। बहुत बढ़िया, क्या बात है। चलो भाई, ये ध्यान से सुना। INEC। आईनेच। इंडोनेशिया। गलत। क्या?
क्या एक बार फिर से बोलना? आई नेच, INACH। इटली। गलत, पीछे जा। INACH। ध्यान से समझ। चल पीछे जा, नहीं बता दो। मैची। गलत, रियाल। गलत। चाइना। बहुत बढ़िया समीर, सही है। चाइना भाई। थैंक यू भाई। आगे तुम्हारी रोटी डबल करके खाओ, डबल रोटी बनी। एंट ईयर जिन। अंटार्कटिका। गलत। अर्जेंटीना। बहुत बढ़िया शाहिद, बहुत बढ़िया। मैं नहीं खिलाना तो बता दे। इंडोनेशिया था। डार्क मैन। डार्क मैन। शाहिद। गलत। डार्क मैन। हाँ, डार्क मैन तो यही है। सही से बता, सोचो। बहुत बढ़िया, सही है यार। डेनमार्क भाई। चलो भाई, वीडियो यही होती है खत्म। वीडियो अच्छी लगी तो क्या करना है?